हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में। खांसी प्रमुखतः दो तरीके की होती है। एक बलगम युक्त खांसी जिसमें बलगम निकलता है और दूसरी होती है सूखी खांसी। आज हम बात करने वाले हैं सूखी खांसी के बारे में, वो भी स्पेशली एक तरीके की सूखी खांसी जिसको बार्किंग कफ कहते हैं उसके बारे में। यह सूखी खांसी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में या फेरिंग्स में इन्फेक्शन की वजह से हो जाती है। इसमें गले से भौं भौं की आवाज़, जैसे कुत्ता भौंकने की आवाज़ होती है, उस तरीके की आवाज़ निकलती है और सीने में दर्द होने लगता है। इस तरीके की खांसी को बार्किंग कफ कहते हैं। इसमें एलोपैथी का कोई सिरप और एंटीबायोटिक काम नहीं करती। इसके लिए होम्योपैथिक में एक अचूक दवा है जिसका नाम है स्पॉन्जिया टोस्टा। आप स्पॉन्जिया टोस्टा 30 की 2-2 बूंदें सुबह दोपहर शाम गर्म पानी से लें और कुछ ही दिनों में आपको इस सूखी खांसी से पूरी तरीके से निजात मिल जाएगी। धन्यवाद।